भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अपने प्राणों की आहुति देने वाले शहीदों के स्मृति में 30 जनवरी को पूरे देश में पूर्वाह्न 11 बजे से 2 मिनट का मौन धारण कर शहीदों को श्रद्धांजलि दी जाती है। जिसके संबंध में जानकारी देते हुए जिलाधिकारी ने बताया कि प्रतिवर्ष की भांति इस वर्ष भी कलेक्ट्रेट सहित अन्य स्थलों पर 30 जनवरी को सुबह 11 बजे सायरन की ध्वनि होते ही 2 मिनट का मौन धारण कर शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की जाएगी।